हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया होंगे। तो गाइस, आज मैं आया हूँ ओखला बर्ड सेंचुरी और आज मैं एक्सप्लोर करने वाला हूँ ओखला बर्ड सेंचुरी को। तो प्लीज़ बने रहिए हमारे साथ अंत तक। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर टिकट प्राइस जो है वो 30 रुपये पर पर्सन है और अंदर एंटर होते ही हमारे सामने कुछ इस तरह का व्यू है जो कि काफ़ी ग्रीनी लग रहा है। और ये जो टीन शेड है इसके अंदर चल कर देखते हैं अभी। और ये पौधे जो आपको दिख रहे हैं, ये पौधे जो है पानी के ऊपर उगे हुए हैं। इसके नीचे जो है बहुत सारा पानी है। और ये जो टीन शेड है इसके नीचे जो है जो डीजल की टंकियाँ होती है वो फिट करी गई है, जिसकी वजह से काफ़ी हिलता भी है और काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे जो है काफ़ी हरियाली है और बहुत अच्छा लग रहा है हरियाली की वजह से। मतलब बिल्कुल गाँव वाली फीलिंग दे रहा है। तो इसके बाद हम चलते हैं आगे की तरफ और यहाँ पे एक छोटी सी बोट भी है जहाँ पे आप बैठकर लंच भी कर सकते हो। और खाना वगैरह जो है आपको बाहर से ही लाना पड़ेगा। यहाँ अंदर कुछ खाने वगैरह की सुविधा तो बिल्कुल भी नहीं है। ये वैसे काफ़ी सुकून भरी जगह है। ये कुछ इस तरह की सेटिंग्स यहाँ पे बनाई गई है जो काफ़ी नेचुरल वाली फील देता है। तो अब चलते हैं नेचर ट्रायल की तरफ। ये झील जो आपको दिख रही है ये झील नहीं बल्कि यमुना नदी है, जिसका जो है फैलाव यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, इसलिए ये इतनी बड़ी दिखती है हमें और काफ़ी सुंदर है देखने में। चल चल के जो है मेरी हालत जो है ख़राब हो चुकी है क्योंकि जो ये डिस्टेंस है वो काफ़ी लंबा है। लगभग 1.5-2 किलोमीटर जो है मैं चल चुका हूँ अभी तक। और गर्मी भी बहुत है तो इसलिए पसीना वगैरह भी बहुत ज़्यादा आ रहा है, तो इसलिए काफ़ी दिक्कत हो रही है गर्मियों में। तो बाकी देखते हैं, चलते आगे क्या हमें ख़ास चीज़ मिलती है देखने के लिए। यहाँ पे एक पेड़ है जिससे जो है नदी का व्यू काफ़ी अच्छा आ रहा है, तो मैंने सोचा कि मैं इसके ऊपर चढ़ के आपको दिखाता हूँ। मतलब बिल्कुल डेंजरस वाला सीन लग रहा है यहाँ पे, वो गिर ना जाऊँ कहीं नीचे। इससे आगे तो मैं नहीं जा पाऊँगा क्योंकि ये पेड़ काफ़ी हिल रहा है और नीचे मैं गिर सकता हूँ इसकी वजह से। तो सॉरी, मुझे वापस जाना पड़ेगा। नीचे उतरकर यहाँ का जो व्यू है वो कुछ इस तरह है। गर्मी बहुत ज़्यादा होने के कारण मैंने सोचा कि थोड़ा मैं यहाँ पर बैठ जाता हूँ और थोड़ा रेस्ट भी करना ज़रूरी है। तो रेस्ट के साथ साथ आपको एक व्यू भी दिखाता हूँ। देख सकते हो आप कितना प्यारा व्यू है और कितना अच्छा लग रहा है देखने में। शायद कैमरे में इतनी अच्छी तरह से कैप्चर नहीं हो पा रहा होगा, लेकिन ये व्यू जो है काफ़ी अमेजिंग है। अगर आप यहाँ पर आके देखोगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगेगा देखने में। तो इस जगह का नाम जो है ओखला बर्ड सेंचुरी है, लेकिन यहाँ पर आपको इस टाइम बर्ड्स देखने के लिए बिल्कुल भी नहीं मिलेंगे क्योंकि ये जो है गर्मी का सीज़न है और गर्मियों में जो है जो माइग्रेंट बर्ड्स होती है वो वापस चले जाती है। और जो यहाँ पे जो रेजिडेंटल भी होती है तो वो इस टाइम बाहर नहीं निकल पाती है क्योंकि गर्मी होने के कारण वो झाड़ियों में और पता नहीं कहाँ छुपी होती है। तो इस वजह से आपको इस टाइम नहीं दिखेंगे यहाँ पे। जो है इस टाइम अगर आप आते हो तो इस टाइम आपको एक ही चीज़ जो है बहुत ही अच्छी लगेगी, वो है कि यहाँ पे जो है पूरी नेचुरलिटी है और काफ़ी हरियाली भी है यहाँ पे। और मतलब अगर आप दिल्ली एनसीआर में कोई ऐसी जगह ढूंढ रहे हैं कि आपको सुकून भरी जगह चाहिए तो काफ़ी पीसफुल जगह है ये। और यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा पीस मिले, मतलब काफ़ी ज़्यादा सुकून मिलेगा आके।